हाय फ्रेंड्स, हमारे पास गाड़ी आई है बुलेट प्रूफ लैंड क्रूज़र V8। आज हम इसका इंजन रिप्लेस करेंगे। गाड़ी इंजन ऑयल कंज्यूम कर रही थी, जिसकी वजह से कस्टमर ने आके हमें कहा है कि आप इंजन रिप्लेस करें। तो चलते हैं वर्कशॉप में और देखते हैं कि लैंड क्रूज़र V8 इंजन की डिटेल।